गाइस ये पिजन 1.2 लीटर मल्टीपर्पज़ केटल का रियल प्राइस है 1695, लेकिन अभी ऑफर में सिर्फ 799। इसमें वाटर, मिल्क, चाय, कॉफ़ी, ओट्स, नूडल्स सब कुछ बना सकते हो। 600 वाट पावर, स्टेनलेस स्टील बॉडी और ऑटो कट ऑफ सेफ्टी, स्टूडेंट्स, ऑफिस और होम के लिए परफेक्ट। 1695 का प्रोडक्ट 799 में मिल रहा है। डील मिस मत करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जल्दी चेक करो। वीडियो यूज़फुल लगा हो तो लाइक करो और ऐसे डील्स के लिए सब्सक्राइब करो।